हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं एलवी राज और मेरा चैनल स्टडी टाइम में आप लोगों का स्वागत है। और मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं मैथ्स का चैप्टर जो कि डिस्काउंट से है। ठीक है। और जो दो क्वेश्चन है वो हमेशा एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, चाहे एसएससी हो, बैंक हो, रेलवे है और भी एग्ज़ाम हो, सब में पूछे जाते हैं। और ये जो क्वेश्चन है रिपीटेड क्वेश्चन है। ठीक है। एक आरआरबी टीसी सीसी 2005 में पूछा गया है और एक आरआरसी जबलपुर 2014 में पूछा गया है। ठीक है। और मैं इसे बिना ट्रिक और बिना बेसिक के बताऊंगा और यह बहुत ही शानदार तरीक़ा से बताऊंगा और आप लोग के लिए यूजफुल होगा और आप इसे 5 से 6 सेकंड में बना सकते हो। ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं इसे हम कैसे बनाते हैं। और यह हमेशा दो टाइप के ही रहते हैं। ठीक है। और बहुत से स्टूडेंट को समझ नहीं आने के कारण एग्ज़ाम में छोड़कर आ जाते हैं, लेकिन आज के बाद मैं ऐसा बताऊंगा कि आप इसे कभी भी छोड़कर नहीं आओगे एग्ज़ाम में। ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं। देखिए, एक में 2% दिया हुआ रहता है और एक में 3% दिया हुआ रहता है। ठीक है। तो पहले हम दो वाला सॉल्व करते हैं। जैसे 20% और 30% का समतुल्य बट्टा ज्ञात करें। ठीक है। तो समतुल्य का मतलब होता है समान या फिर बराबर होता है। ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं। तो पहले जो ये 20% है और ये 30% है। ठीक है। इसको हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे तो कितना होगा, यानी 50 होगा। ठीक है। उसके बाद हमेशा यहाँ पे जोड़ने के बाद माइनस। ठीक है। उसके बाद फिर 20% और 30% को हम क्या करेंगे, गुना कर देंगे, यानी 20% गुना 30%। ठीक है। और परसेंट है तो बट्टा हम 100 करेंगे। ठीक है। उसके बाद देखिए एक जीरो कट गया, फिर एक जीरो कट गया। ठीक है। उसके बाद देखिए 2 गुना 3 यानी 6 होगा। अगर हम 50 से 6 को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, यानी 44। तो जो 44% है वो मेरा आंसर होगा। तो 44% किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन ए में है। ठीक है। तो ऑप्शन ए मेरा सही हो जाएगा। तो चलिए आइए देखते हैं दूसरा टाइप, क्वेश्चन नंबर 2। तो देखिए क्वेश्चन है क्रमागत 20% तथा 10% छूट के बराबर एकल छूट है, मतलब क्या है। ठीक है। तो चलिए इसको भी हम सॉल्व करते हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, यानी 20% को जोड़ेंगे, 10% को हम बाद में इसका यूज करेंगे। ठीक है। तो 20% को जोड़ेंगे तो कितना होगा, यानी 40 होगा। ठीक है। और फिर हम क्या करेंगे, यहाँ हम हमेशा माइनस देंगे, फिर 20% को गुना करेंगे। ठीक है। मैं इसे आप लोगों को समझा रहा हूँ इसीलिए इतना टाइम लग रहा है, नहीं तो आप इसे देखते ही बना लोगे। ठीक है। और बोलोगे कि इसका आंसर इतना होगा। तो चलिए 20% गुना 20% किया तो परसेंट का मतलब 100 होता है, यानी बट्टा 100 गया। फिर एक जीरो कटा, फिर एक जीरो कट गया, यानी आपका कितना बचा 2 गुना 2 4 हो गया, यानी 40 से 4 को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, यानी 36। ठीक है। तो 36 और फिर 10% में 2% हो गया, तो फिर 36 में अगर हम 10 को जोड़ेंगे तो कितना होगा, यानी 46 होगा। ठीक है। और क्या करेंगे, हमेशा की तरह माइनस, उसके बाद क्या करेंगे, 36 गुना 10 करेंगे, यानी 36 गुना 10, और परसेंट का मतलब क्या होता है 100, यानी बट्टा 100। उसके बाद देखिए एक जीरो कट गया, उसके बाद क्या है 36/10, यानी एक जीरो है, यानी एक के बाद पॉइंट होगा, यानी क्या होगा 46 माइनस 3.6, क्योंकि एक जीरो है तो एक के बाद पॉइंट होगा। ठीक है। और इसको हम माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, यानी 4.24, यानी कितना आ गया मेरा 42.4%। ठीक है। तो 42.4% किस ऑप्शन में है, तो चलिए देखते हैं किस में है। तो ऑप्शन ए में ही है। ठीक है। तो ऑप्शन ए मेरा सही हो जाएगा। ठीक है। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरा चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। लाइक करने से हम मोटिवेट होते हैं और आप लोग के लिए अच्छा वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ओके बाय।